स्वामिनी नामिनी नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादी पश्चद्वेषधारिणे वंशाकल्पतरुभस्य कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिशे नमः। पञ्चतत्त्वात्मकं कृष्णं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतारं भक्ताख्यं नमामि भक्तचरितम्। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धो जगत्पते गोपेशा गोपिका कांत राधाकांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये। नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्यां जगन्नाथाय ते नमः। वृंदावै तुलसी लेपै प्रियावै केशवश्च च विष्णुभक्ति प्रदे देवी शक्तभक्तै नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवाचार्य गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्वा नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्याच ततो जयमुदीरये। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तमो श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिके। कृष्णाय वासुदेवाय देवकीनन्दनाय च नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। नाना शास्त्र विचार नैको निपुण स्वधर्म संस्थापको लोकानां हितकारिणो त्रिभुवने मान्ये शरण ना करो। राधा कृष्ण पदारविंद भजन आनंदे नमत्तालिको वंदे रूप सनातनो रघुजुगो श्रीजीव गोपालको। हरे कृष्ण एवरीबॉडी वेलकम इन अवर संडे वीकली भगवद्गीता क्लास। सो महाराज वाज सपोज टू ज्वाइन एट 8:30 बट unfortunately Maharaj thought that it was at night 8:30 p.m. so I just talked with Maharaj around 8 o'clock, just half an hour before, 45 minutes before. So Maharaj told no, from 8 to 9 every Sunday in Ujjain temple there is, in every temple there is Bhagavatam class, so that time is not convenient for Maharaj. So Maharaj told that any day I can join between 9 to 9:30. So I requested Maharaj, is it not possible today, because we informed everybody that he will be with us and he will bless us. So if for 10-15 minutes also, if it is possible. So Maharaj told okay. So we will see after 9, I will again call Maharaj if he didn't join after that time also, after 9. So if he does not join after 9, then we will call.
So Maharaj told to start our class and in between he will join. So anytime he may join. And Rajarshi Mataji, apni ektu khani khyal rakhben karon amra class shuru korchi. Maharaj bolechen je rokom bhabe amader class shuru korte. So apnara to ei class er jeno amra Bhagavad Gita as it is theke porchi nam second chapter amader cholchilo. Shlok 62 হয়ে গেছিল 63 শুরু হয়েছিল আমাদের তাৎপর্যটা ছিল সো উই ইন দ্য ইন আওয়ার লাস্ট ক্লাস উই হ্যাভ কমপ্লিটেড ভার্স নাম্বার 62 ধ্যায়তো বিষয়ান পুংসা অ্যান্ড আই উড রিকোয়েস্ট ইফ এনিবডি ওয়ান্ট টু রিসাইট দ্য ভার্স বাই হার্ট আপ সবনে উসকো বোল সকতে হ্যাঁ বিনা দেখে তৈয়ার করকে আয়ে হ্যাঁ এভরিবডি So, from Mataji's who want to recite the slok, please raise up your hand. Verse number 63. From anger, complete delusion arises. From anger, complete delusion arises. And from delusion, bewilderment of memory. And from delusion, bewilderment of memory. When memory is bewildered, intelligence is lost. And when intelligence is lost, one falls down again into the material pool. So, today we will start from the purport of verse number 63 that we didn't complete last week. So, purport by His Divine Grace Srila Prabhupada, Srila Prabhupada ki, Srila Rupa Goswami has given us this direction. Prapanchikataya buddha hari sambandhi vastunah mumukshubhi parityaga vairagyam phalgu kathyate. Bhakti from Bhakti Rasamrita Sindhu, Srila Prabhupada is given a reference. By development of Krishna consciousness, one can know that everything has its use in the service of the Lord. So when we will develop our consciousness, when we will develop our Krishna consciousness, we can know that everything can be used in Krishna's service. Those who are without knowledge of Krishna consciousness artificially try to avoid material objects, and as a result, although they desire liberation from material bondage, they do not attain to the perfect stage of renunciation. So, sannyasis from other organizations, we know that, and the mystic yogis also, what they do, they try to avoid all kinds of material sense objects, even food also. Food, they have the concept that if we if we eat delicious foods, then we will get attached to those foods. But they don't know when this delicious food will be offered to Krishna, it will be spiritualized. It will become spiritualized, and it will become we can take it as Krishna's mercy, Krishna prasad. So they don't have this concept. So they observe austerities, penances, and they drink only water, or they only take very boiled vegetables, and like this they perform austerities. But they don't know, if we cook nicely, if we cook delicious bhoga for Krishna and we offer it to Krishna, then after that food will be mixed with Krishna's mercy, and we will get that mercy in the form of Krishna prasad. So that can be used. But the mayavadis, the nirvisheshvadis, they don't accept this theory, and they perform very difficult austerities. So what happened? They get frightened. They said, no, we cannot take all these delicious foods. We have to stay away from this, otherwise we can become attached. But the Krishna devotees, they don't think like this. Krishna ka bhakti jo log hote hain, wo aise darte nahi hain ki hum log ye jo khana kha rahe, wo ye to sadharan khana nahi hai. Krishna ne accept kiya hai, grahan kiya hai, uske baad wo Krishna ka kripa ban jata hai, Krishna prasad ke roop se. हरे कृष्ण महाराज धन्यवाद प्रणाम सर
those who think that those who want to avoid material objects, and as a result they desire liberation, although they desire liberation from material bondage, they do not attain to the perfect stage of renunciation. So their so-called renunciation is called renunciation is called phalgu or less important. On the other hand, a person in Krishna consciousness knows how to use everything in the service of the Lord. Therefore, he does not become a victim of material consciousness. So, ये जो material consciousness, जो भौतिक जो चेतना है, ये भौतिक चेतना में क्या होता है? जो भक्त होते हैं कृष्ण भक्त, तो ये भौतिक चेतना से दूर रहते हैं, और वो जानते हैं कैसे हर चीज़ को कृष्ण सेवा में हम लोग लगा सकते हैं. Therefore, he does not become a victim of material consciousness. For example, for an impersonalist, the Lord or the absolute being impersonal cannot eat. जो लोग भगवान का रूप का ये नहीं मानते हैं, स्वीकार नहीं करते हैं, वो लोग सोचते हैं कि भगवान को हम जो भोग लगाते हैं, भगवान खाते कैसे हैं? उनका तो रूप नहीं है, क्योंकि वो लोग तो भगवान का रूप नहीं मानते हैं, भगवान को निराकार मानते हैं, कोई आकार है ये ऐसे नहीं मानते हैं. तो इसलिए वो लोग सोचते हैं कि ये जो हम भोग लगाते हैं, इतना अच्छा अच्छा खाना बना के भगवान के लिए जो लगाते हो तुम लोग, तो भगवान खाते कैसे हैं? ये सोच में वो लोग डूबे रहते हैं, निराकारवादी लोग. सो आफ्टर ऑफरिंग गुड ईटेबल्स टू द लॉर्ड, द डिवोटी टेक्स द रेमनेंट्स कॉल्ड प्रसादम. तो वेयर एज एन इम्पर्सनलिस्ट ट्राइज टू अवॉइड गुड ईटेबल्स, a devotee knows that Krishna is the supreme enjoyer and that he eats all that is offered to him in devotion. जो लोग निराकारवादी होते हैं वो लोग क्या करते हैं? वो लोग avoid करते हैं, जैसे कि मैं शुरू में बोल रहा था, अच्छा अच्छा खाना वो नहीं खाते हैं कि हम लोग आसक्त हो जाएंगे और उस खाने के पीछे उतना लोभ आ जाएगा, और ऐसे खाने से हमारा जो भक्ति हम लोग चर्चा जो एक प्रैक्टिस कर रहे हैं स्पिरिचुअल प्रैक्टिस, उसका नुकसान होगा, उसमें मन भटक जाएगा, इंद्रिय भटक जाएगा, ऐसे सोचते हैं. लेकिन दूसरे तरफ एक भक्त का सोच कैसा होता है? एक भक्त सोचते हैं कि ये तो भगवान ने ग्रहण किया है, तो ये भगवान की कृपा स्वरूप हम लोग प्रसाद, कृष्ण प्रसाद ले रहे हैं. सो आफ्टर ऑफरिंग गुड ईटेबल्स टू द लॉर्ड, द डिवोटी टेक्स द रेमनेंट्स कॉल्ड प्रसादम, दस एवरीथिंग बिकम स्पिरिचुअलाइज्ड एंड देयर इज नो डेंजर ऑफ अ डाउनफॉल. जब कृष्णा अपना कृपा उस खाने के साथ मिला देते हैं, एक बार देखने से ही वो कृपा मिल जाता है, उस खाने के साथ मिक्स हो जाते हैं. जब वो मिक्स हो जाता है तो उसमें वो खाना क्या होता है? स्पिरिचुअलाइज्ड हो जाते हैं, और उस वो खाना जो साधारण खाना नहीं रहता है, कृष्ण प्रसाद बन जाता है. और कृष्ण प्रसाद लेने से ये डाउनफॉल मतलब गिरने का और कोई चांस नहीं है. जो डर निराकारवादियों में हैं कि ऐसे अच्छा अच्छा खाना ग्रहण करने से हम लोग, हमारा जो स्पिरिचुअल जो लेवल है वो उससे हम गिर जाएंगे. द डिवोटी टेक्स प्रसादम इन कृष्ण कॉन्शियसनेस, वेयर एज द नॉन डिवोटी रिजेक्ट्स इट एज मेटीरियल. तो विश्वास के साथ भक्त ये प्रसाद ग्रहण करते हैं, और जो अभक्त होते हैं या जो भगवान का रूप नहीं मानते हैं निराकारवादी लोग, वो लोग क्या करते हैं? रिजेक्ट कर देते हैं, नहीं लेते हैं. द इम्पर्सनलिस्ट देयरफॉर कैन नॉट एंजॉय लाइफ ड्यू टू हिज आर्टिफिशियल रिनाउंसिएशन, एंड फॉर दिस रीजन ए स्लाइट एजिटेशन ऑफ द माइंड पुल्स हिम डाउन अगेन इनटू द पूल ऑफ मटेरियल एग्जिस्टेंस. इट इज सेड दैट सच ए सोल इवन दो राइजिंग अप टू द पॉइंट ऑफ लिबरेशन फॉल्स डाउन अगेन ड्यू टू हिज नॉट हैविंग सपोर्ट इन डिवोशनल सर्विस. सो ये जो रिनाउंसिएशन, जो त्याग निराकारवादी लोग करते हैं, वो त्याग सही नहीं है. हर चीज़ को हम लोग ग्रहण कर सकते हैं अगर वो कृष्ण को ऑफर करके हम ले सकते हैं, कोई भी चीज़. और ऐसा चीज़ तो हम लोग ऑफर नहीं करते हैं जो कृष्ण नहीं ग्रहण नहीं करते हैं. मीट मछली तो हम कृष्ण को दे नहीं सकते हैं. तो हम लोग कृष्ण जैसे बोले हैं नवम अध्याय में, हम लोग पढ़ेंगे, अभी तो हम लोग दूसरा अध्याय चल रहे हैं हम लोगों का. तो वी आर रीडिंग ओनली फ्रॉम सेकंड चैप्टर. कृष्ण टोल्ड दैट व्हाट ही टेक्स पत्रम पुष्पम फलम द्वयम, ऑल दिस थिंग्स, लीफी वेजिटेबल्स,
Everything, milk, milk products, water, he takes. If it is being offered to him with love and devotion. प्रेम के साथ अगर वो भगवान को भोग हम लोग निवेदन कर सकते हैं तो भगवान वो ग्रहण करते हैं, वो हम नवम अध्याय में पढ़ेंगे। राजर्षी माता जी हमारे क्लासटा इंग्लिशे श्रील प्रभुपाद तात्पर्य पढ़ा है और जेहेतु ये हिंदी भाषी आज 90% से जो एक हिंदी बला है ये थे तो आज के एक कष्ट क्लस कर महाराज आज जेदिन के ये करबें अपनी जयन करबें তো মাসে যদি মহারাজ একদিন সময় দেন আমাদের একটু এই হিন্দি ইংলিশ মেশানো আমরা তো অত ভালো বলতে পারি না, একটু আমাদের সঙ্গে থাকবেন আর আলাদা করে তাহলে আমরা গুগল মিটের লিংক পাঠাচ্ছি না, ঠিক আছে। তো ভার্স নাম্বার 64, রাগ দ্বেষ বিমুক্তৈস্তু বিষয়ান ইন্দ্রিয়ৈশ্চরণ आत्मवैश्यैर्विधेयात्मा प्रसादम् अधिगच्छति। अगेन, राग द्वेष विमुक्तैस्तु विषयान् इन्द्रियैश्चरन् आत्मवैश्यैर्विधेयात्मा प्रसादम् अधिगच्छति। ट्रांसलेशन, but a person free from all attachment and aversion and able to control his senses through regulative principles of freedom can obtain the complete mercy of the Lord. So, but a person free from all attachment, har asakti se jo ye vyakti फ्री रहते हैं, दूर रहते हैं, कैन इज एबल टू कंट्रोल हिज सेंसेस थ्रू रेगुलेटिव प्रिंसिपल्स। ये जो चार नियमों का हम पालन करते हैं, ये चार नियमों का पालन करने से क्या होता है, फलस्वरूप क्या मिलता है हम लोगों को, क्या फल मिलता है चारों नियमों का पालन करने से? हमारा जो सेंसेस है, इंद्रिय है, इंद्रिय सब कंट्रोल में आ जाता है, ठीक है। कुछ भी खाने का मन नहीं करेगा, नशा का मन नहीं करेगा, ये सब जो चार नियम का ये नहीं करेगा तो हम पांचों जो इंद्रिय हैं, कर्मेंद्रिय जो हैं, वो कंट्रोल में आ जाते हैं। और एक बार कंट्रोल में आ जाने से क्या होता है, वी कैन ऑब्टेन द कंप्लीट मर्सी ऑफ द लॉर्ड, भगवान का कृपा पूरी तरह से हम लोगों को मिल सकता है। सो वी विल गो थ्रू द पर्पट ऑफ श्रील प्रभुपाद, पर्पट बाय हिज डिवाइन ग्रेस श्रील प्रभुपाद, श्रील प्रभुपाद की। It is already explained that one may externally control the senses by some artificial process, but unless the senses are engaged in the transcendental service of the Lord, there is every chance of a fall. तो ये तो हम कुछ श्लोक पहले पढ़े थे, विषया विनिवर्तन्ते निराहरस्य देहिना रसवर्जम रसोपियस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते। हायर टेस्ट जब तक हम कल्टिवेट नहीं करेंगे, हायर टेस्ट ऊंचा साध जो होता है, जो ऊंचा साध होता है उसका जो चर्चा हम लोग नहीं करेंगे तो क्या हो सकता है, हम लोग ऊपर नहीं जा सकते। और जो इन्फीरियर टेस्ट है, लोअर जो टेस्ट है, जैसे कि खराब चीज़ों का जो आदत है, वो खराब आदतें कैसे जा सकते हैं, वो खराब आदतें जा सकते हैं ये हायर टेस्ट कल्टिवेट करने से। तो यहाँ श्रील प्रभुपाद जी बोल रहे हैं कि अगर हम लोग आर्टिफिशियली कृत्रिम उपाय से अपने ये सेंस इंद्रियों को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, कुछ हद तक हो सकता है कि हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन हायर टेस्ट तो नहीं है। कृष्ण कॉन्शियसनेस है इज द हाईएस्ट टेस्ट। सो कृष्ण श्रील प्रभुपाद बाय द मर्सी ऑफ श्रील प्रभुपाद वी गॉट द हाईएस्ट टेस्ट। सो इफ वी कैन devote ourselves, if we can concentrate ourselves in this process of Krishna consciousness, then what will happen? No other material sense objects can delude our mind. हमारे ये मन को भ्रमित नहीं कर सकते हैं या मन को चंचल नहीं कर सकते कोई भी चीज़, चाहे वो कितना भी attractive हो, कितना भी आरामदायक हो। जैसे कि अभी गर्मी में AC का उदाहरण हम लोग बीच बीच में रोज ही देते हैं, इतना गर्म चल रहा है। तो ये साधना के लिए भगवान, माने भगवान के घर में हम AC लगा सकते हैं,
अगर एक एसी का ऑप्शन आया तो किसके घर कहाँ लगाएंगे हम हमारे गृह मंदिर में जहाँ भगवान रहते हैं। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, अपने रूम में लगा लेते हैं, अपने रूम में लगा लेते हैं। और भगवान वैसे ही पंखा भी ऑफ कर देते कि यार कितना ये बिजली का बिल आ जाएगा, सोचते हैं कि नहीं। तो ये सोचना ठीक है, ये कृष्ण चेतना है, कृष्ण के बारे में सोचें, कृष्ण के घर में एसी नहीं लगाएंगे, पंखा ऑफ कर देंगे, बिजली का बिल ज़्यादा आएगा और हम लोग जाके एसी लगा के आराम से सो जाएंगे, ऐसे सोचने से ये नहीं है। ये अपना अपने लिए सोचना है, अपने इंद्रिय तृप्ति के लिए, तब कृष्ण प्रेम हम लोगों के अंदर नहीं जागेगा। जैसे कि चैतन्य चरितामृत में बोला गया है कि आत्मेंद्रिय प्रीति इच्छा तारे बोली काम, वो काम होता है जो जड़ जगत में हम लोग प्रेम के रूप से देखते हैं, वो काम होता है अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए हम लोग वो सब इस्तेमाल करते हैं। और कृष्णेंद्रिय प्रीति इच्छा धौरे प्रेम नाम, जो इच्छा हम कृष्ण के प्रीति विधान के लिए करेंगे उसका नाम है प्रेम। तो ये प्रेम अगर हम डेवलप करना चाहेंगे अपने अंदर, अब हम लोगों के अंदर, तो कृष्ण के लिए सोचना शुरू करना पड़ेगा। बहुत सोच लिया, हम जैसे कि महाराज अभी अभी बोल रहे थे, श्रील प्रभुपाद गुरु महाराज को जो बोले थे कि ऑफर योर दिस लाइफ टू कृष्ण, अपना ये जीवन कृष्ण के लिए कर दो, कृष्ण के लिए निवेदन कर दो। क्योंकि बहुत लाखों हजारों जिंदगी हम लोग बिता के आए हैं जिसमें हम अपनी इंद्रिय तृप्ति करने में गुजर दिए हैं जो जिंदगी, तो क्या नुकसान होगा, वो जिंदगी में क्या मिला, अभी क्या नुकसान हो सकता है अगर ये जिंदगी में हम लोग कृष्ण के लिए निवेदन कर दिए ये जिंदगी, और ऐसा लगा कि जिंदगी के अंत में लगा कि कुछ फायदा, क्या फायदा क्या हुआ, तो भी नुकसान क्या है, कुछ तो प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि ऐसे हजारों लाखों जिंदगी हम लोग बिता के आए हैं, एक जिंदगी कृष्ण के लिए हम जिएंगे। ऐसे क्यों बोला था श्रील प्रभुपाद, क्योंकि श्रील प्रभुपाद जानते थे कि एक जिंदगी अगर कोई भी व्यक्ति कृष्ण के लिए जीना चाहते हैं तो कृष्ण उसके बदले में जो कुछ देगा वो हम लोग रख नहीं पाएंगे, उतना उतना ये नहीं है, बड़ा स्टोर रूम हम लोगों के अंदर नहीं है जो हम वो ले सकते हैं, ग्रहण कर सकते हैं। बदले में इतना कुछ मिलता है, जो आनंद मिलता है, जो खुशी मिलता है, उसका तुलना किसी भौतिक चीज़ों से नहीं होता है, किसी मेटेरियल वर्ल्ड के कोई भी कितना कीमती चीज़ हो उससे उसका तुलना नहीं हो सकता है। इसीलिए श्रील प्रभुपाद जी ने ऐसे बोला था, ऑल्दो द पर्सन इन फुल कृष्ण कॉन्शियसनेस मे अपेरेंटली बी ऑन द सेंसुअल प्लेन बिकॉज ऑफ हिज बींग कृष्ण कॉन्शियस ही हैज नो अटैचमेंट टू सेंसुअल एक्टिविटीज। द कृष्ण कॉन्शियस पर्सन इज कॉन्सर्न ओनली विद द सेटिस्फैक्शन ऑफ कृष्ण एंड नथिंग एल्स, देयरफॉर ही इज ट्रांसेंडेंटल टू ऑल अटैचमेंट एंड डिटैचमेंट। If Krishna wants, कि किछु असुविधा हच्छे माता जी? अच्छा अच्छा ठीक है, आमी भावछी जे आवाज बा किछु प्रॉब्लम होलो किना। Therefore, he is transcendental to all attachment and detachment. जो कृष्ण भक्त होते हैं तो वो सबके ऊर्ध ऊपर होते हैं, किसी भी अटैचमेंट आसक्ति या निराशक्ति सबके ऊपर होते हैं, वो ट्रांसेंडेंटल होता है। कृष्ण भक्त का पोजिशन ट्रांसेंडेंटल होता है। इफ कृष्णा वांट्स द डिवोटी कैन डू एनीथिंग विच इज ऑर्डिनरीली अनडिजायरेबल एंड इफ कृष्णा डज नॉट वांट ही शैल नॉट डू दैट विच ही वुड हैव ऑर्डिनरीली डन फॉर हिज ओन सेटिस्फैक्शन। ये है कृष्ण भक्त का, ये है कृष्ण भक्त का लक्षण। कृष्णा को खुश करने के लिए अगर ऐसा उसको करना पड़ा जो उसको एकदम पसंद नहीं है, लेकिन वो जानते हैं ये करने से कृष्ण खुश होगा, लेकिन ये काम हमको पसंद नहीं है, फिर भी वो सोचते नहीं हैं, आराम से कर देते हैं, चाहे उसके लिए उसको कितना भी कष्ट उठाना पड़ा। वो पहले ये काम पसंद नहीं करते थे, क्यों, बहुत कष्ट होता है, क्यों करेंगे इतना कष्ट, क्यों उठाएंगे। लेकिन जब वो व्यक्ति कृष्ण भक्त बन जाता है, उसी काम को एकदम आसानी से करते हैं। जैसे कि सोचो एक अमीर घर का एक लड़का, एकदम आराम से उसको पाला पोसा गया है, ये घर वालों ने, माँ बाप ने उसको, घर में हर रूम में एसी, सब इतना आराम से ज़िंदगी बिताए,
लेकिन देखा गया वो कॉलेज में गया और कॉलेज में इस्कॉन डिवोटियों से मिल गए, जुड़ गए। जुड़ने के बाद क्या हुआ, वो उसमें चेंज आने लगा। वो इस्कॉन में, इस्कॉन का क्लास जहाँ होता है वो क्लास में जाते हैं, क्लास में ज्वाइन करने के बाद भक्त संघ में उसको ये सब श्री प्रभुपाद का ये मिलता है, शिक्षा मिल रहे हैं। मिलते मिलते वो देखा वो बुक डिस्ट्रीब्यूशन में ज्वाइन हो गए। तो कुछ ही महीनों में देखा जाता है कि वो लड़का जो 6 महीनों पहले या 1 साल पहले हमेशा ये गर्मी, इतना गर्मी में एसी के बगैर रह नहीं सकते थे, बुक डिस्ट्रीब्यूशन में इतना मज़ा आ गया या श्रील प्रभुपाद के ये राइटिंग्स में इतना उनको ये मिल गया कि मज़ा या इतना आनंद मिल गया, उसको महसूस होने लगा कि ये जो टीचिंग्स हैं श्रील प्रभुपाद का ये फैलना चाहिए चारों तरफ, दिस हैज़ टू बी स्प्रेड थ्रू आउट। तो उसी में वो लड़का जो चीज़ उसको पहले पसंद नहीं था, गर्मी में बाहर जाना, धूप में इतना गर्मी में पसीना पसीना होकर, वो आराम से किताब एक भारी बैग लेकर, किताब भरती एक बैग लेकर वो रास्ते में निकल जाता है। किसके संतुष्टि के लिए? भगवान श्री कृष्ण का, क्योंकि वो किताब में भगवान श्री कृष्ण का वाणी है और वो जानते हैं कि ये वाणी सुनकर श्रील प्रभुपाद का लेखनी से इतना आनंद मिला, ये आनंद सब में बांटना चाहिए, इसी में कृष्ण खुश होगा। तो ऐसे सोचने से वो व्यक्ति क्या करते हैं, वो लड़का निकल जाते हैं। यहाँ श्रील प्रभुपाद जी वैसे ही बोले हैं कि भगवान श्री कृष्ण के संतुष्टि के लिए एक कृष्ण भक्त वो काम करने के लिए हमेशा तैयार रहता है जो काम उसको पसंद ही नहीं था या पसंद नहीं है, लेकिन वो सिर्फ जानता है ये काम करने से भगवान संतुष्ट होगा, और जो काम उसको बहुत पसंद था एक समय 6 महीना 1 साल पहले, लेकिन वो करने से वो कृष्ण मतलब वो रेगुलेटरी प्रिंसिपल्स के अंदर नहीं है, तो आसानी से वो लड़का उसको छोड़ सकता है, क्योंकि ये चारों जो नियम हैं, ये चार नियम में शायद सोचो कॉलेज का लड़का है जिसके बारे में हम अभी चर्चा कर रहे थे, एक अनुमानिक बोल रहे हैं कि वो कॉलेज का लड़का कुछ नशे में ये सिगरेट पीता था पहले, लेकिन जब भी वो कृष्ण भक्तों से जुड़ गए तो वो जान गए कि हाँ इस्कॉन का ये चारों नियम का पालन करना है, तब जाके ये भक्त संघ हमको मिलेगा, तब जाके कृष्ण का कृपा मिलेगा, तब जाके कृष्ण खुश होगा। ये जानने के बाद वो मुंह उस तरफ सोचते भी नहीं है, वो नशा कैसे छूट जाता है उसको मालूम ही नहीं होता है। तो दिस हैपेंस विद द कृष्ण डिवोटीज, बिकॉज द बिजनेस ऑफ अ कृष्ण डिवोटी इज टू सेटिस्फाई द सेंसेस ऑफ कृष्ण, टू सेटिस्फाई ऋषिकेश हु इज द लॉर्ड ऑफ ऑल द सेंसेस। ऋषिका मीन्स सेंसेस। Therefore, to act or not to act is within his control. मतलब काम, किसी भी काम करना या नहीं करना वो उसके कंट्रोल में रहता है पूरा। वो जानता है कौन सा काम करने से कृष्ण खुश होगा, वो काम वो करेगा, कौन सा काम करने से कृष्ण खुश नहीं होगा, ये इस्कॉन का या भक्ति जीवन का या भक्त का नियम के खिलाफ है वो काम वो एकदम नहीं करेगा। Therefore, to act or not to act is within his control, because he acts only under the direction of Krishna. This consciousness is the causeless mercy of the Lord, which the devotee can achieve in spite of his being attached to the sensual platform. ये कैसे संभव होता है? शुरू में तो लगता था ये लड़का कभी नहीं ये सब नहीं कर सकते। जैसे कि सोचो तुम सब लोग जो इधर क्लास में आते हो, आज से 6 महीना या 1 साल पहले 2023 जून जुलाई को हम लोगों का क्लास शुरू होता, उस दिन का सोचो और आज का सोचो, चेंज तो आया है। कितना चेंज आया है, सेल्फ इवैल्यूएशन करने का कोशिश करो, और कितना हम लोग ला सकते हैं, कौन से चीज़ में हम उन्नति कर सकते हैं, ये भी हमको हर एकादशी में सोच सकते हो तुम लोग कि हाँ ये जब 15 दिन गया, इस 15 दिन में अगले 15 दिन नेक्स्ट एकादशी तक हमसे ये चीज़ नहीं हो पा रहे हैं या अच्छे से नहीं निभा पा रहे हैं ये ड्यूटी सेवा, तो ये अगले 15 दिन में हम कोशिश करेंगे। जैसे कि सोचो तुलसी महारानी का सेवा, हाँ तो ये हम जब कर रहे हैं सब कुछ कर रहे हैं भगवान का सेवा कर रहे हैं, लेकिन तुलसी महारानी का परिचर्या ठीक से नहीं हो रहा है,
तो एक संकल्प ले लो, आज एकादशी का दिन है, तो अगले एकादशी तक हम कोशिश करेंगे कि ये तुलसी महारानी का ये सेवा करने का ये आदत हम शुरू करेंगे। थोड़ा सा टाइम निकालेंगे अपने शेड्यूल से, 10-15 मिनट करके देखो। मतलब एकादशी टू एकादशी, ये 15 दिन में एक चीज़, एक सेवा और हमारे रूटीन में आ गए। ऐसे धीरे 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 हम लोग चाहें तो अपने पराई अच्छी तरह से निभा, पराई का ड्यूटी, घर का ड्यूटी अच्छी तरह से निभाने के साथ साथ वी कैन इंक्रीज अवर डिवोशनल सर्विस ऑल्सो। हम लोग भगवान का सेवा भी धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं अगर हम चाहें तो। और अगर हम चाहें, ये जो यंत्र है जिसमें हम लोग क्लास कर रहे हैं, ये मोबाइल नामक यंत्र, इसके साथ यूट्यूब और फेसबुक में सब उल्टा पुल्टा चीज़ या ये सब देखने में हम टाइम बर्बाद करेंगे तो क्या होगा, हम उन्नति नहीं कर सकेंगे भक्ति में। और कृष्ण भक्ति में अगर उन्नति नहीं कर सकेंगे तो ये निश्चित रहना कि जैसे हम लोग, अगर हम लोग सोच रहे हैं कि भक्ति बगैर, कृष्ण को भक्ति किए बगैर हम लोग हर फेज में, लाइफ जीवन के हर एंगल में हम लोग उन्नति कर सकते हैं, जैसे कि पढ़ाई में, खेल कूद में, नहीं, संभव नहीं है, संभव नहीं है। इफ वी बिकम अ परफेक्ट डिवोटी ऑफ कृष्णा देन एवरीथिंग इज पॉसिबल वेरी इजीली, बहुत आसानी से ये संभव हो सकता है। 65 श्लोक नंबर, तो 64 में क्या होगा, क्या आलोचना हुआ था कि हमको भगवान का कृपा पूरी तरह से मिला। अभी 65 में भगवान क्या बोल रहे हैं देखो, प्रसादे सर्व दुखानां, प्रसादे सर्व दुखानां, हानिरस्योपजायते, हानिरस्योपजायते, प्रसन्न चेतसो हि आशु, प्रसन्न चेतसो हि आशु, बुद्धि पर्यावतिष्ठते, बुद्धि पर्यावतिष्ठते, प्रसादे सर्व दुखानां, प्रसादे सर्व दुखानां, हानिरस्योपजायते, हानिरस्योपजायते, प्रसन्न चेतसो हि आशु, प्रसन्न चेतसो हि आशु, बुद्धि पर्यावतिष्ठते, बुद्धि पर्यावतिष्ठते। ट्रांसलेशन, फॉर वन दस सैटिस्फाइड इन कृष्ण कॉन्शियसनेस द थ्रीफोल्ड मिजरीज of material existence exist no longer. In such satisfied consciousness, one's intelligence is soon well established. तो भगवान का कृपा, पिछले श्लोक में जो हम लोग पढ़े हैं कि ऐसे हम लोग भौतिक चीजों से अगर दूर रह सकते हैं और भगवान के सेवा में अपनी इंद्रियों को लगा सकते हैं चार नियमों का पालन करके, तब जाके हम लोगों को क्या प्राप्त होगा, भगवान का कृपा प्राप्त होगा। डोंट बाइट योर नेल्स, एकादशी बोले खेया सुने कुछ है, सॉरी। ऐसे भगवान का कृपा प्राप्त होने से क्या होता है, भगवान संतुष्ट होने से तब ना जाके कृपा बरसाते हैं। तो वैसे भगवान को अगर हम संतुष्ट कर पाएंगे तो ये जड़ भौतिक जगत का जो तीनों गुण जो हम लोगों को सिकल की तरह बांध के रखा है उससे हम मुक्त हो जाएंगे। तमो, रजो और सत्व गुणों से हम मुक्त हो पाएंगे। और कभी भी ये तीनों गुण, ये जो सिकली है, सिकल जो है, हम लोगों को बांध नहीं पाएंगे। इन साथ सेटिस्फाइड कॉन्शियसनेस, ऐसे सुखपूर्वक जो चेतना है इसमें रहने से क्या होता है, हम लोग का इंटेलिजेंस जो है, हम लोग का बुद्धि जो है वो फिक्स्ड हो जाता है इन कृष्ण भावना। आवर इंटेलिजेंस बिकम्स फिक्स्ड इन कृष्ण कॉन्शियसनेस। सो भगवान का कृपा पाने का कोशिश, आज एकादशी का तिथि है, भगवान का एकदम फेवरेट तिथि है, जैसे कि भक्ति विनोद ठाकुर के एक गाने में हम लोग सुनते हैं कि माधव तिथि भक्ति जननी जतने पालन करी। तो तुम में से, तुम लोग अगर चाहते हो कि ये तिथि को आज से हम लोग अच्छी तरह से पालन करेंगे, और ये तिथि पालन करने से भक्ति हमारा, हमारे अंदर भगवत भक्ति जो है वो और भी बढ़ेगा, धीरे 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 बढ़ेगा। तो जतन से आज ही इस एकादशी तिथि में
हम लोगों को संकल्प लेना चाहिए कि वी विल इंक्रीज अवर राउंड ऑफ चैंटिंग। एक साल हो गया, वो बच्चा अभी उतना बच्चा नहीं है, अभी एक साल हो गया, मतलब वो चलने लगा है धीरे धीरे। एक साल हो गया ना हमारा क्लास, ऑलमोस्ट वन ईयर वी आर गोइंग टू कंप्लीट, अ कंप्लीट ईयर। सो नाउ और बच्चों की तरह, अभी तुम लोग बच्चे नहीं हो, वो दो राउंड में जो लोग अटक गए ना, तो कोशिश करो कम से कम चार माला करने का। महाराज ने बोला अभी, आज ही बोला। तो गुरु महाराज का बात सुनना चाहिए कि नहीं चाहिए? बोला कि अटकना नहीं चाहिए, क्योंकि हम लोग आ गए हैं भक्ति के ये मार्ग में, और भक्ति के इस मार्ग में आने से पीछे जाने का और उपाय नहीं है, हम लोगों को आगे बढ़ना है। आगे कैसे बढ़ सकते हैं? धीरे धीरे जप का माला हम बढ़ा सकते हैं। एक साल उम्र हो गया, मतलब दो से हम लोग चार माला कर सकते हैं। और जो लोग 16 कर रहे हैं, कभी कभी सीनियर में भी देखा गया है कि रिपोर्ट मिल रहे हैं साधना रिपोर्ट ग्रुप में, कभी कभी 10 माफ़ी मांग रहे हैं वो रिपोर्ट भेजने के बाद। क्यों ऐसा? क्यों? मतलब जब करना हमारा प्रायोरिटी नहीं हुआ है अभी तक। प्रायोरिटी का मतलब क्या है हिंदी, क्या हो प्रायोरिटी का? प्राथमिकता, प्राथमिकता जो सबसे आगे होना चाहिए। मतलब जब 16 माला करने का इच्छा सबसे आगे नहीं है, YouTube में दूसरा और वीडियो देखने का मन है, लेकिन जब पूरा 16 माला करने का इच्छा अभी तक सबसे आगे हम लोग नहीं रख पाए हैं। जितना हमारे डिमांड लिस्ट है, जो जो हम लोग को अच्छा लगता है, जो जो चीज़ उसमें कृष्ण भक्ति का जो जो ये है ड्यूटीज़ और सेवा है, जैसे कि जप करना, भगवान का सेवा करना, ग्रंथ अध्ययन करना, ये सब बहुत पीछे पड़ गए हैं। सो वी हैव टू बिकम वेरी सीरियस, और ये सीरियसनेस बढ़ा के देखो, थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाओ। जैसे कि आज हम लोग एक मैंने प्लान दिया है, अगर तुम लोग चाहते हो कि एक एक करके ये सेवा हम लोग बढ़ा सकते हैं। आज एकादशी है, नेक्स्ट 15 डेज वी विल प्रैक्टिस सम सेवा। यस आई एम डूइंग 2 राउंड्स, आई विल चैंट 4 राउंड्स, सो दैट इट बिकम्स ए हैबिट विद इन नेक्स्ट एकादशी। फिर अगले एकादशी के पहले वो चार माला हमारा आदत हो जाएगा। ऐसे धीरे धीरे हम लोगों को अपना सेवा बढ़ाना चाहिए भगवान का कृपा मिलने के लिए। और भगवान का कृपा जब आने लगेगा, तब देखना ये बुद्धि जो है, ये इंटेलिजेंस जो है, वो इधर उधर नहीं भटकेगा, वो फिक्स्ड हो जाएगा। 66 वर्स नंबर 66। अभी होस्ट बनकर राजर्षि माता जी बहुत मुश्किल में पड़ गए, ये क्लास लिप भी नहीं कर सकते हैं, और हिंदी और इंग्लिश ये खिचड़ी जो चल रहा है सुनने के लिए भी मजबूर हो रहे हैं, क्योंकि राजर्षि माता जी सब क्लास करते हैं इस ग्रेज सुमित्र कृष्ण प्रभु का, तो वो तो क्वालिटी के हिसाब से बहुत ऊंचा ये है। हम लोग तो रीडिंग पढ़ रहे हैं सिर्फ, फिर भी 15 मिनट माता जी को और रिक्वेस्ट करेंगे ये कष्ट उठाने के लिए, और 15 मिनट एक टू कष्ट करबें। हमारे क्लास ठीक 10 हमारा शेष करब। वर्स नंबर 66। नास्ति बुद्धिर अयुक्तस्य, नास्ति बुद्धिर अयुक्तस्य, न च युक्तस्य भावना, न च युक्तस्य भावना, न च भावयत शांति, न च भावयत शांति, अशांतस्य कुतः सुखम्, अशांतस्य कुतः सुखम्। वन हु इज नॉट कनेक्टेड विद द सुप्रीम in Krishna consciousness can have neither transcendental intelligence nor a steady mind, without which there is no possibility of peace. And how can there be any happiness without peace? तो शांति अगर नहीं रहेगा तो हम लोग सुखी कैसे होंगे? ठीक है, तो इस श्लोक में मैंने बोला गया है कि अगर हम लोग कर्म योग में या हम लोगों का काम हम कृष्ण से युक्त नहीं करेंगे, जो कुछ भी कर रहे हैं, अगर इफ यू आर नॉट कनेक्टेड विद द सुप्रीम इन कृष्ण, कृष्ण भावना में अगर कृष्ण के साथ जो नहीं युक्त हुए, तो हम लोग आशा नहीं रख सकते कि हमारा इंटेलिजेंस जो है वो स्थिर होगा या फिक्स्ड होगा, वो स्थिर नहीं रहेगा।
चाहे वो पढ़ाई में हो, किसी भी चीज़ में, खेल कूद में हो, पढ़ाई में हो, या किसी भी चीज़ में, भक्ति में हो, किसी भी चीज़ में हम लोग अपना मन को स्थिर या शांत नहीं रख सकते हैं। और अगर हमारा मन शांत नहीं होगा तो शांति कैसे मिलेगा, सुख कैसे मिलेगा? इसीलिए जो लोग भगवान श्री कृष्ण का भक्त होते हैं, वो लोग कुछ मांग तो नहीं रहता है, इसीलिए वो शांत रहते हैं। और जैसे योगी, जो मिस्टिक योगी, जिन लोगों के बारे में हम लोग बात करते हैं, मुनि ऋषियों, जो योग सिद्धि प्राप्त होना चाहते हैं, वो लोगों का अंदर भौतिक मांग रहता है, लंबा उम्र, लंबा आयु, नहीं तो कुछ ऐसे बहुत क्या बोलते हैं उसको, बहुत चमत्कार दिखाना जो चाहते हैं। ऐसे हम लोग अभी बैठ के क्लास कर रहे हैं, वो लोग कभी भी उठ सकते हैं, यहाँ से मिट्टी से उठकर इतना हाइट में उठ गए, वहाँ बैठे रहे, तो ये सब दिखावा करना चाहते हैं, ताकि आम आदमी जो होते हैं उन लोगों को देखकर उन लोगों को भगवान जैसे मानने लगते हैं, कि अरे ये तो कोई साधारण व्यक्ति नहीं कर सकते, ये ज़रूर भगवान होगा, और भगवान बोल के उन लोगों को भगवान के जैसा सम्मान मिलेगा। ये सोचकर जो योग सिद्धि का योग साधना करते हैं, उन लोगों का भौतिक मांग रहता है, दे हैव मेटीरियल डिजायर इन देयर माइंड, इसीलिए वो चीज़ नहीं मिलने से वो लोग क्या होते हैं, अशांत हो जाते हैं। इसीलिए चैतन्य चरितमृत का वो प्यार हम लोग बोलते हैं ना, भुक्ति मुक्ति सिद्धि कामी सकली अशांत कृष्ण भक्त निष्काम अतएव शांत। कृष्ण भक्त का कृष्ण को खुश करने के सिवा और कुछ अपना डिमांड नहीं है, कुछ डिजायर नहीं है, इसीलिए वो शांत रहता है, इसीलिए उनका इंटेलिजेंस जो है फिक्स रहता है भगवान श्री कृष्ण के चरणों में, और वो खुश रहता है, शांति, प्रकृत शांति जो है उनको मिलता है। तो परपट बाय हिज डिवाइन ग्रेस श्रील प्रभुपाद की जय। अनलेस वन इज इन कृष्ण कॉन्शियसनेस देयर इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ पीस। सो ये प्रभुपाद अपने शुरू प्रथम लाइन में ही ऐसे बोलते हैं कि अनलेस वन इज इन कृष्ण कॉन्शियसनेस, कृष्ण भावना में, भावना का अमृत जो है, इसका अमृत का साथ वो अगर हम नहीं लेंगे, कृष्ण भावना में नहीं रहेंगे, तो देयर इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ पीस, एकदम क्लियर कट बोलते हैं। जितना भी हम पैसा खर्चा करें, जितना भी हम पैसा रोजगार करें शांति या मैंने खुशी के लिए, अपने खुशी के लिए, नहीं मिलेगा, पूर्ण तरह से वो शांति या खुशी नहीं मिलेगा जब तक हम लोग कृष्ण भावना में नहीं रहेंगे। सो इट इज कन्फर्म इन द फिफ्थ चैप्टर वर्स नंबर 5.29 दैट व्हेन वन अंडरस्टैंड दैट कृष्ण इज द ओनली एंजॉयर ऑफ ऑल द गुड रिजल्ट्स ऑफ सैक्रीफाइस एंड फिनांस, that he is the proprietor of all the universal manifestations and that he is the real friend of all living entities, then only can one have real peace. Shlok kya hai? Bhoktaram Jagatapasham 5.29 Sarva Loko Maheshwaram Shuridam Sarva Bhutanam Gyatva Mam Shantim Richati. Bhagavad Gita mein shanti ka formula Bhagavan ne aise diya hai. कौन सा तीन चीज जानना है माधव जी? भोक्ता राम योग्यता प्रशम, जो कुछ भी हम लोग माने भोग करना चाहते हैं वो भगवान को देकर, क्योंकि भगवान है सबसे बड़ा भोक्ता, भोग करने का मालिक भगवान है, तो उनको दिए बगैर, उनको निवेदन किए बगैर हम लोग कुछ भी चीज ग्रहण नहीं कर सकते, बिकॉज भगवान भगवद गीता में बोले हैं भोक्ता राम योग्यता प्रशम, आई एम द enjoyer of all finances, all austerities, so much, जो जितना sacrifice, जितना ये हम लोग करेंगे उनका भोक्ता है भगवान खुद स्वयं। सर्वलोक महेश्वरम, he is the proprietor of all the universes, समस्त विश्व ब्रह्मांड, जितना भी ब्रह्मांड है सबका ये है मालिक है भगवान श्री कृष्ण, ये जानना पड़ेगा। ये सब जानने से क्या होगा, कुछ कोई भी चीज़ अपने के लिए भोग करने का इच्छा मन में नहीं आएगा,
एकदम पहले मन में आ जाएगा, नहीं ये हम भोग करना चाहते हैं, लेकिन ये तो इसका मालिक तो हम नहीं है, मालिक तो भगवान है, तो भगवान को देना चाहिए। और ऐसे सोचने से वो चीज अगर नहीं भी मिला तो दुख नहीं लगेगा। अपने अपने इंद्रिय तृप्ति के लिए, अपने आप भोग करने के लिए अगर वो उस चीज का हम ये अंदर ही अंदर हम लोग डिजायर करते तो क्या होता, नहीं मिलने से हम लोगों को दुख मिलता। लेकिन हम जब जान गए कि ये चीज, हम कोई भी चीज, दुनिया की किसी भी छोटा से छोटा बड़ा से बड़ा चीज, इसका भोग करने का अधिकार हम लोगों को नहीं है, ये अगर जान गए तो क्या होगा, उस चीज पर ज्यादा अटैचमेंट नहीं आएगा, ज्यादा आसक्ति नहीं आएगा, क्योंकि हम जान गए। और ये जानना भी तीसरा क्या है, सूरिदं सर्वभूतानां, भगवान श्री कृष्ण इज द बेस्ट फ्रेंड। सुहृद का मतलब क्या है, हम लोग इस भक्ति भौतिक जगत में हम लोगों का बेस्ट फ्रेंड है कि नहीं, तुम लोगों के सब कोई ना कोई बेस्ट फ्रेंड है। और हम लोग क्या बोले थे, ये बेस्ट फ्रेंड जो अभी हम लोग कॉलेज का या स्कूल का बेस्ट फ्रेंड जो है, जो हम मानते हैं कि ये दिस इज माय बेस्ट फ्रेंड, वो कब तक हमारा साथ दे सकता है, कब तक दे सकता है, जब तक ये शरीर रहेगा, मैक्सिमम शमशान घाट तक साथ दे सकता है, वो मरा हुआ शरीर को लेकर, हाँ ये मेरा बहुत गहरी दोस्त है, इसको लेकर शमशान घाट तक, जब वो शरीर वो देह जल के रख हो गया, उसके बाद वो मेरा बेस्ट फ्रेंड, मेरा संग मिलेगा क्या उसको, नहीं मिलेगा, क्योंकि उसको दिखाई नहीं देगा। लेकिन आत्मा जो है, जो शरीर वो शरीर छोड़ के दूसरा शरीर लेने से पहले परमात्मा क्या होता है, उसके साथ साथ नए शरीर में प्रवेश करता है। भगवान अपने आप को परमात्मा के रूप से विस्तार करने के बाद वो नया शरीर में फिर से हमारे साथ रह गया कि निश्चिंत नहीं हो पा रहे, ये मेरा संतान जब तक मेरे पास नहीं आएगा भगवत धाम में, तब तक भगवान निश्चिंत नहीं हो पाएगा। तो भगवान के सिवा और सुहृद कौन हो सकता है, भगवान सिर्फ इस शरीर का नहीं, पिछले अगले जितना भी शरीर हम लोग लिए हैं या लेंगे अगले शरीर, हर शरीर के अंदर भगवान वो जीवात्मा के साथ, वो परमात्मा, भगवान अपने आप को परमात्मा के रूप में विस्तार करेगा और हमारा देखभाल करने का कोशिश करेगा। ठीक है, तो therefore if one is not in Krishna consciousness, there cannot be a final goal for the mind. Disturbance is due to want of an ultimate goal. And when one is certain that Krishna is the enjoyer, proprietor and friend of everyone and everything, then one can with a steady mind bring about peace. Therefore, one who is engaged without a relationship with Krishna is certainly always in distress and is without peace. However much he may make a show of peace and spiritual advancement in life, Krishna consciousness is a self-manifested peaceful condition which can be achieved only in relationship with Krishna. Krishna से संबंध रखने के बगैर हम को खुशी नहीं मिलेगा, ये निश्चित हो जाना चाहिए, क्योंकि कृष्ण भगवान खुद बोल रहे हैं। हम लोगों को ये तीन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, जो हम पढ़ेंगे फिफ्थ चैप्टर में, श्लोक नंबर 29 में हम लोग पढ़ेंगे, भोक्ता राम जग्गो तपसम, एक नंबर टू सर्वलोको महेश्वरम, नंबर थ्री सूरिदं सर्वभूतानां ज्ञात्वा, मतलब ये ज्ञान जिनके अंदर है, ये तीनों चीज जो जानते हैं एकदम अंदर से हृदय से, जो जान गए हैं हृदय में धारण कर लिए हैं, ये तीन चीजों का याद कर लिए हैं, ज्ञात्वा मांग, ऐसे मांग, मतलब भगवान बोल रहे हैं हमको अगर हमारा पोजीशन अगर इस तरह से कोई जान गए हैं कि हम ये तीनों हैं, तो क्या हो सकता है उसका, उस व्यक्ति का ज्ञात्वा मां शांतिम रिच्छति, वो शांति में रह सकते हैं, शांति विराज करेंगे उसके जिंदगी में, उसके संसार में, जहां भी वो जाएगा शांति ही शांति। तो शांति का फॉर्मूला के लिए लोग लाखों रुपया खर्चा कर रहे हैं थोड़ा सा सुख शांति मिलने के लिए, लेकिन कितना आसान है ना, एक श्लोक में भगवान दे दिया शांति का फॉर्मूला, सिर्फ ये तीनों चीज हमको याद रखना है। और याद, सिर्फ याद रखने से काम चलेगा क्या, हमको एप्लीकेशन
जब हम प्रयोग कर सकते हैं अपने जिंदगी में, तब याद करके प्रयोग करना चाहिए। या थियोरिटिकल रह गया, या जब काम प्रैक्टिकल एप्लीकेशन का बारी आएगा तब हम भूल गए, और ये भूल गए बिना दिए भगवान को, बिना निवेदन किए हम लोग खाना शुरू कर दिया। या वो एक ड्रेस नया खरीद के लाया, भगवान को ऑफर करो फिर लो, शांति मिलेगा। क्योंकि सबसे बड़ा ग्रहीता, सबसे बड़ा ग्रहण करने वाला भोक्ता है भगवान श्री कृष्ण। और 6-7 मिनट एक श्लोक और हो जाएगा। वर्स नंबर 67। इंद्रियानां हि चरताम् यन्मनो अनुविधीयते तदस्य हरति प्रज्ञां वायुर्नावम् इवां वशी। फिर इंद्रियानां हि चरताम् यन्मनो अनुविधीयते तदस्य हरति प्रज्ञां वायुर्नावाम इवाम वशी। अभी तो थियोरिटिकली भगवान समझा रहे थे कि अपने इंद्रियों को हमारे शरण में लाओ, अगर ला सकते हो तभी जाके कुछ हो सकता है, तुम्हारा इंद्रिय सब शांत हो सकते हैं और फिक्स्ड हो सकते हैं। अभी उदाहरण नहीं देने से तो हम लोगों को समझ में नहीं आएगा, इसीलिए भगवान एक आसान सा उदाहरण एग्जाम्पल दे रहे हैं यहाँ। सो वी विल रीड द ट्रांसलेशन। As a strong wind sweeps away a boat on the water, even one of the roaming senses on which the mind focuses can carry away a man's intelligence. भगवान सावधान कर रहे हैं कि देखो, जैसे कि एक तूफान आकर एक नाव को यहाँ से लेकर कहाँ जाके फेंक सकता है, उड़ा के एकदम। एक नाव पानी में है, एकदम शांत है, अचानक एक तूफान आ गया तो क्या होगा, वो नाव को उड़ाकर एक जगह से लेकर दूसरे जगह कहाँ जाके वो फेंक देगा। तूफान बहुत तेज है तो उसके अंदर ये है। ऐसे ही भगवान बोल रहे हैं कि क्यों हम बोल रहे हैं कि अपनी इंद्रियों को हमारे शरण में रखो, क्योंकि अगर ये इंद्रिय हम लोग भगवान के शरण में, भगवान के सेवा में नहीं लगाएंगे, किसी भी एक इंद्रिय, किसी भी एक वस्तु, जड़ भौतिक वस्तु पर अगर अटक गए तो वो क्या होगा, वो हमारे इंटेलिजेंस को कहाँ से कहाँ जाके फेंक देंगे। जो इंटेलिजेंस थोड़ा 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 करके कृष्ण भक्ति में आने के बाद फिक्स्ड होने का, स्थिर होने का कोशिश कर रहे हैं भगवान श्री गोविंद के श्री चरणों में, एक इंद्रिय अगर किसी भौतिक चीज़ पर अटक गया, जैसे कि हम लोग पिछले क्लास में या दो एक क्लास पहले हम लोग आलोचना किए थे अजामिल के बारे में, उनका सेंस एकदम परफेक्ट था। एक वैष्णव, एक ब्राह्मण फैमिली में जन्म हुआ था, शुरू से देखा था, देख रहा था कि कैसे पूजा पाठ चल रहे, भगवान का सेवा चल रहा है, वो सेवा, वो संस्कार अजामिल के अंदर भी आ गए, भगवान का सेवा उसी तरह से वो भी शुरू कर दिया था। लेकिन घर में एक स्त्री रहने के बावजूद भी जब उनका पिताजी कुछ लाने के लिए, बाजार से कुछ लाने के लिए उसको भेजा, और रास्ते में कुछ एक पुरुष और एक नारी को देखा कि करीब कुछ ये चीज़ देखा, तो क्या हुआ, उसका इंद्रिय पूरा भटक गया और वो औरत की तरफ वो आसक्त हो गए, घर में अपना बीवी रहने के बावजूद भी। एक इंद्रिय कैसे अपना ये इंटेलिजेंस को, बुद्धि को कैसे नाश कर सकते, और बुद्धि नाशात प्रणश्यति, श्लोक नंबर 63 है, फॉल डाउन, हमारा पतन होगा एकदम निश्चित रूप से। ये खिड़की सब बंद कर दो तो वो झाड़ू लगा रहे धूल आ जाएंगे, माता जी खिड़की बंद कर दो। तो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल अबाउट आवर सेंसेस। कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमारा इंद्रिय कभी माया के सेवा में, कभी कृष्ण के सेवा में, बहुत डेंजरस है, बहुत डेंजरस है। कि हम लोग ऐसे सोच सकते हैं क्योंकि उम्र कम है,
ठीक है, हम लोग YouTube में एक भगवान का वीडियो देख रहे थे, अचानक स्क्रॉल करते करते एक फिल्मी गाना आ गया, ये मेरा बहुत फेवरेट गाना है, ठीक है 5 मिनट थोड़ा सुन लेते हैं, फिर उसके बाद हम फिर वो जो श्रील प्रभुपाद का तात्पर्य जो पढ़ रहे थे फिर से पढ़ेंगे, क्या होगा इस 5 मिनट में, बस माया पूरा हमको ग्रिप में ला लिया, अपने ग्रिप में ले लिया, अपने ग्रिप में लेकर वो 5 मिनट कब 50 मिनट हो गया, 5 घंटा हो गया, जैसे कि तुम लोग रिपोर्ट भेजते हो ना, एक पॉइंट है स्क्रीनिंग टाइम। राजश्री माता जी हमारे ये थे एक साधना चैट, अगर ये स्क्रीनिंग टाइम जो 2 घंटा हम लोग किए हैं पढ़ाई में, पढ़ाई के लिए कुछ ऑनलाइन क्लास या कुछ ऑनलाइन ट्रेनिंग कुछ काम के लिए हम लोग यूज किए हैं ये 1.5 घंटा 2 घंटा तो ठीक है, नहीं तो भगवान का ये बात सुनो, भगवान का कथा, भगवान का लीला, भगवान का नाम महिमा श्रवण करो, और अगर सुनते सुनते मन अगर किया कि नहीं स्क्रॉल करते करते जैसे कि मैं बोल रहा था उसमें अगर भटक गया ना, एक गाना सुन के फिर हम बंद कर देंगे, फिर हम श्रील प्रभुपाद का ये तात्पर्य पढ़ना शुरू कर देंगे, वो फिर नहीं आएगा, वो टाइम नहीं आएगा, 2 घंटा 1 घंटा बीत जाएगा और हम कृष्ण भूल जाएंगे, और कृष्ण भूलने का मतलब है कौन हमको ये पकड़ लेगा, माया, कृष्ण भूलिया जी भगवान चा करे निकटस्थ माया तारे जापोटिया धरे, बस वो माया अगर हम लोगों को ग्रिप में ला दिया तो 1 घंटा क्या 2 घंटा 3 घंटा बर्बाद हो जाएगा। श्रील प्रभुपाद की परपट, अनलेस ऑल ऑफ द सेंसेस आर एंगेज्ड इन द सर्विस ऑफ द लॉर्ड इवन वन ऑफ देम एंगेज्ड इन सेंस ग्रेटिफिकेशन कैन डिविएट द डिवोटी फ्रॉम द पाथ ऑफ ट्रांसेंडेंटल एडवांसमेंट एज मेंशन्ड इन द लाइफ ऑफ महाराज अम्बरीश ऑल ऑफ द सेंसेस मस्ट बी एंगेज्ड इन कृष्ण कॉन्शियसनेस फॉर दैट इज द करेक्ट टेक्निक फॉर कंट्रोलिंग द माइंड, मन को शांत रखने का और दूसरा तरीका ढूंढने की जरूरत नहीं है, अगर ढूंढने का कोशिश करेंगे तो क्या होगा, ढूंढते रह जाओगे, ठीक है ना, ढूंढते रह जाओगे, दूसरा इतना इफेक्टिव और तरीका या प्रोसेस नहीं मिलेगा। कृष्ण भावनामृत का प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस है जिससे और पावरफुल प्रोसेस नहीं मिल सकते हैं अपने मन को शांत रखने के लिए। तो जैसे कि महाराज बोले हैं आज कि इतना कम उम्र में अगर तुम लोग आ गए हो भक्ति में तो इसका पूरा फायदा उठाने का कोशिश करो, और भगवत धाम वाई नॉट इन दिस लाइफ टाइम, बोले ना महाराज वाई नॉट, इस जीवन में क्यों नहीं, क्यों हम लोग ऐसे सोचेंगे बहुत पाप किए हैं बहुत सारा शरीर और भी हम लोगों को शरीर लेके आना पड़ेगा, क्यों अभी उम्र है 18, 20 साल, 22 साल, अभी क्यों नहीं इन दिस लाइफ टाइम, ये संकल्प आज एकादशी तिथि में करो सब, ये संकल्प लो कि इसी जीवन में हम लोगों को भगवत धाम जाना है, और जत गत्वा न निवर्तन्ते तत धाम परमम, वहां जाने से और वापस आने का सवाल ही नहीं। हरे कृष्णा।